ओम सभी को प्रणाम। आज हम बात करेंगे एक आम लेकिन परेशान करने वाली समस्या, खर्राटे। यह सिर्फ आपकी नींद ही नहीं, परिवार की नींद भी खराब कर सकता है, लेकिन समाधान है। मैं स्वामी रामदेव आपके लिए लाया हूं कुछ आसान, असरदार घरेलू नुस्खे और योगासन जो खर्राटों को जड़ से खत्म कर सकते हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि हम बताएंगे 3 सबसे महत्वपूर्ण उपाय जो वैज्ञानिक रूप से भी साबित हैं। खर्राटे तब आते हैं जब सोते समय गले और जीभ की मांसपेशियां ढीली होकर श्वास मार्ग को आंशिक रूप से अवरुद्ध कर देती हैं। हवा के इस संकरे रास्ते से गुजरने पर कंपन होता है, जिससे खर्राटे की आवाज आती है। नाक बंद होना, मोटापा, धूम्रपान, मदिरापान और अनियमित नींद इसके मुख्य कारण हैं। तनाव और देर रात तक जागना भी समस्या को बढ़ाते हैं। इसलिए कारण को समझना और दूर करना सबसे जरूरी है। पहला उपाय, रात को सोने से पहले गुनगुने पानी में आधा चम्मच सेंधा नमक मिलाकर गरारे करें। यह गले की सूजन कम करता है और श्वास मार्ग को साफ करता है। गरारे करते समय पानी को गले के पिछले हिस्से तक ले जाएं। नियमित रूप से करने से खर्राटे कम होंगे और नींद बेहतर होगी। दूसरा उपाय, रात को सोने से पहले शुद्ध सरसों के तेल की एक एक बूंद दोनों नासिका छिद्रों में डालें। इससे नाक की सूजन कम होती है और श्वास मार्ग खुलता है। तेल को हल्का गुनगुना कर लें और धीरे धीरे सांस लें। कुछ ही दिनों में फर्क महसूस होगा। तीसरा उपाय, रात को सोने से पहले 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पिएं। हल्दी गले की सूजन और संक्रमण को कम करती है। चाहें तो स्वाद के लिए थोड़ा शहद मिला सकते हैं। यह उपाय नींद की गुणवत्ता भी बढ़ाता है। अब योग की ओर बढ़ते हैं। भ्रामरी प्राणायाम। सुखासन में बैठें, कान बंद करें, गहरी सांस लें और छोड़ते हुए मधुमक्खी जैसी मम की ध्वनि निकालें। इसे 5-7 बार दोहराएं। यह नासिका मार्ग को खोलता है और मन को शांत करता है। पीठ के बल सोने से खर्राटे बढ़ सकते हैं। करवट लेकर सोने की आदत डालें। दाईं या बाईं दोनों ही ठीक हैं। पीठ के पीछे तकिया लगाएं ताकि आप करवट में ही रहे। सिर के नीचे थोड़ा ऊंचा तकिया भी मददगार है। कपालभाति प्राणायाम। सुखासन में बैठें, नाक से जोर से सांस बाहर छोड़ें, पेट अंदर जाए। एक चक्र में 30-50 बार करें, फिर विश्राम करें। यह श्वसन तंत्र को मजबूत करता है और खर्राटों की समस्या कम करता है। रोज सुबह करें। भस्त्रिका प्राणायाम। गहरी सांस अंदर लें, फिर पूरी ताकत से बाहर छोड़ें। यह प्रक्रिया 10-20 बार करें। फेफड़ों की क्षमता बढ़ती है और ऑक्सीजन का प्रवाह बेहतर होता है। धीरे धीरे गति बढ़ाएं। अनुलोम विलोम। एक नासिका से सांस लें, दूसरी से छोड़ें, फिर बदलें। यह नाड़ी शुद्धि प्राणायाम है, श्वसन तंत्र को संतुलित करता है। दिन में 15 मिनट करें, 21 दिन में फर्क दिखेगा। आज आपने सीखे खर्राटों के आसान घरेलू नुस्खे और योगासन। इन उपायों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें और 21 दिन तक नियमित रूप से करें। फर्क खुद महसूस करेंगे। नींद गहरी, सुबह तरोताजा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट में बताएं कौन सा उपाय सबसे अच्छा लगा। चैनल हर्बल लाइफ गाइड को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहिए। ओम।